इंडिया का शेर हर सुबह मेहनत से दौड़ लगाता है और अपनी ताकत बढ़ाता है, जबकि पाकिस्तान का बाघ रोज बैठकर फोन चलाता है और मजे करता है। एक दिन इंडिया का शेर पहाड़ों पर घूमने निकलता है, तभी रास्ते में उसकी मुलाकात पाकिस्तान के बाघ से हो जाती है। दोनों के बीच शर्त लगती है, जो पहले पहाड़ की चोटी पर अपना झंडा लगाएगा वही जीत जाएगा। दौड़ शुरू होती है, दोनों पूरी ताकत लगाते हैं और आखिर में दोनों एक साथ पहाड़ के चोटी पर झंडा लगा देते हैं। अब फैसला जनता के हाथ में है। इंडिया को जिताना है तो लाइक और सब्सक्राइब करो और पाकिस्तान को जितना है